यदि आप जंगल घूमने गए हो और ये 3 आवाजें आपको सुनाई दे रही हो तो तुरंत वहां से भाग जाना, नहीं तो आपकी जान भी जा सकती है। नंबर 1, यदि आप किसी नदी या तालाब के पास हो और ये आवाज आपको सुनाई दे तो वहां से तुरंत भाग जाओ, क्योंकि वह एक ग्रीन एनाकोंडा की आवाज थी। नंबर 2, यदि ये आवाज आपको कहीं भी सुनाई दे तो तुरंत वहां से भाग जाना, क्योंकि ये आवाज एक गोल्डन पॉइजन मेढक की थी जो एक साथ 10 इंसानों को मार सकता है। नंबर 3, यदि ये आवाज आपको सुनाई दे तो वहां से कहीं मत भागना, क्योंकि यह एक पेड़ की आवाज थी। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे साथ जुड़े रहें।